लो जी गाइस, ये देख सकते हैं आप कितने वाइट कलर के तोते हैं और ग्रीन कलर के तोते हैं। माशाल्लाह कितने खूबसूरत है टाइप के। ये देख सकते हैं आप गाइस, इन्होंने टेम्परेचर वगैरह सेट किया हुआ है जिससे ब्लीडिंग वगैरह करवाते हैं। देख सकते हैं वो नीचे छोटे छोटे बच्चे निकले हुए हैं। यहाँ पे काफ़ी दिनों से पता नहीं चला ये तोते की डेथ हो गई, बेचारा मर गया है। तो इसका पर शायद कार के अंदर लग गया था। एक निक्का और लाया। देखिए अभी हम चलते हैं जहाँ से हमने चूजे वगैरह लेने हैं, उन्होंने सारा सेटअप लहदा रखा हुआ है। तो चलो आज हम वहाँ पे चलते हैं। ये जो वाटर दिया जाता है वो उसकी नाली यहाँ पे लगी वगैरह हुई है, तो वो इसकी सारी लाइटिंग वगैरह लगी हुई है ताकि जब सर्दियाँ होती हैं और साथ पंखा लगा हुआ है। जी अनस भाई पहुंच गए हैं जी। तो अभी हम आ गए हैं इधर पोल्ट्री फार्म पे। तो यहाँ पे हम देखते हैं यहाँ की क्या सूरत हाल है, यहाँ का क्या निज़ाम है, यहाँ पर क्या सेटअप है, क्या इनकी नशोनुमा है, कैसे इनको खुराक वगैरह, कैसे फीड वगैरह देते हैं, कैसे पानी देते हैं। तो अभी चलते हैं, इनकी माहौल वगैरह देखते हैं। लो जी चला भाई, ये है पोल्ट्री फार्म। यहाँ पे इनको जो पानी की जो वाटर दिया जाता है वो उसकी नाली यहाँ पे लगी वगैरह हुई है, तो वो इसकी सारी लाइटिंग वगैरह लगी हुई है ताकि जब सर्दियाँ होती हैं और साथ पंखा लगा हुआ है। तो जैसे कि तला भाई आपको पता है यहाँ पे इन्होंने अपना जो सेटअप वगैरह वो बनाया हुआ है। तो जैसे कि आपने देखा ये छोटे छोटे कोलियाँ लगी हुई हैं और पाइप की नाली वगैरह लगी हुई, वो पंखे टाइप के लगे हुए हैं। वो इन हिसाब से उनको मतलब सेट कर देते हैं कि कितनी मकदार में इनको खुराक देनी है, कितनी मकदार में पानी देना है। तो क्योंकि इसमें जो बीमारियां हैं वो बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होती हैं, फिर पानी के अंदर ही इनको मेडिसिन डाल के तो जरासीम, क्योंकि वैसे आम बंदा तो इसके अंदर दाखिल नहीं हो सकता क्योंकि अभी तो इसके अंदर मुर्गियां नहीं हैं। तो इसके अंदर जाना भी मना करते हैं कि अंदर ना जाए, क्योंकि एक छोटे से जो होता है ना, कह लो कि चूज़ा, उसको जो बीमारी बहुत जल्दी हमला करती है। इसलिए अभी उन्होंने ये सारा सेटअप अपना बंद किया हुआ है। तो सर्दियों के बाद इंशाल्लाह ये स्टार्ट करेंगे। अभी हम चलते हैं जहाँ से हमने चूज़े वगैरह लेने हैं, उन्होंने सारा सेटअप लहदा रखा हुआ है। तो चलो आज हम वहाँ पे चलते हैं। लो जी, हम यहाँ पे पोल्ट्री फार्म में पहुँच चुके हैं। यहाँ पे सारे देसी मुर्गियाँ, मुर्गे, चूज़े और यहाँ पे इन्होंने तोते वगैरह भी रखे हुए हैं। तो आपको दिखाते हैं, यहाँ पे इतने प्यारे पैरट्स हैं, हर किस्म के आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो अभी फ़िलहाल हमने जो चीज़ लेनी है, एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा गाइस, भी परिंदे वगैरह रखे हैं माशाल्लाह, सरदार साहब ने रखे हुए हैं। इतनी मेहनत से इनको पालते हैं, इतनी फीड देते हैं, ना दिन देखते हैं, ना रात देखते हैं, ना गर्मी देखते हैं, ना सर्दी देखते हैं। ये सरदार साहब ऐसे ही है। ये देख सकते हैं कितना पसीनों से भीगे हुए कपड़े भी इनके। यहाँ पे काफ़ी दिनों से पता नहीं चला ये तोते की डेथ हो गई, बेचारा मर गया है। तो इसका पर शायद कार के अंदर लग गया था। अरे लो जी गाइस, ये देख सकते हैं आप कितने वाइट कलर के तोते हैं और ग्रीन कलर के तोते हैं। माशाल्लाह कितने खूबसूरत है। माशाल्लाह देखें ये जोड़ी कितनी प्यारी खूबसूरत है। कभी कभी मेरा भी दिल करता है कि मैं भी इनकी मतलब ऐसा कुछ सेटअप तैयार करूं। तो चले आज हम यहाँ पे विज़िट करने आए हुए हैं। जी अनस भाई ये क्या चीज़ है? चला भाई, ये दरअसल बटेरे हैं जिन्हों आप पंजाबी च बटेरे भी कहते हैं। ये दरअसल मतलब ज़्यादा एज के हैं जिसे नर और मादा कहते हैं, और जिनसे ब्रीडिंग वगैरह करवा के तो हम बच्चे ले सकते हैं और अंडे ले सकते हैं। मतलब इनकी जो तादाद है और बढ़ा सकते हैं। तो जो बच्चे हैं वो उन्होंने लहदा सेटअप किया हुआ है, तो ये नर और मादा है, तो जिनसे ब्रीडिंग वगैरह करवा के तो आगे इनकी नस्ल फिर बढ़वा सकते हैं। तो चलो बाकी हम देखते हैं, लहदा सेटअप पड़ा हुआ है, उनका बच्चे वगैरह भी देखते हैं। वो सामने जो पिंजरा जो बना हुआ सारा सेटअप, वो चूज़े रखे हुए हैं, देसी चूज़े। तो बाकी हम नीचे जो आपको तोतों वगैरह का चलो फिर बाहर फिर थले आ भी लेट लाया, समझ आवे वही आवे।
लो जी गाइस, जो हमने देसी चूल्हे वगैरह लेके जाने हैं वो ये वाले हैं। तो अभी इनसे जानते हैं ये कैसे दे रहे हैं। तो बाकी चाचू लोगों ने और माइन भाई ने तो ये ले लिए हैं। तो अभी मेरी बारी है, तो मैंने उनसे बात वगैरह कर ली है। तो मैंने कहा ये 4-5 चूल्हे लेके जाऊंगा, तो क्योंकि इतने ज़्यादा हमने लेके क्या करने हैं, हमने तो जस्ट सर्दियों में अंडे वगैरह लेने के लिए रखनी है। तो मम्मा का एक शौक़ है कि मुर्गियां हो हमारे घर में भी, तो अंडे वगैरह देती रहे, तो घर में रौनक शौनक बनी रहती है। एक किलो सब्जी आ गया, एक निक्का और ले आओ। लो जी गाइस, ये है पाख्ता, जिसको हम पंजाबी में घुगियाँ वगैरह भी बोलते हैं। तो ये सामने वगैरह रखी हुई हैं माशाल्लाह, देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं ये परिंदे। तो मेरा भी माइंड बन रहा है कि हम भी इंशाल्लाह ऐसा एक सेटअप तैयार करेंगे। ये भी तोते वगैरह है, ये देखो वाइट तोता बैठा होगा और ग्रीन बैठा होगा। लो जी गाइस, ये है सारे बटेरे जो छोटे छोटे हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस। वेलकम बैक। लो अभी हम यहाँ पे आए हैं वो सरदार साहब के डेरे पे। यहाँ पे तो यहाँ पे उन्होंने माशाल्लाह डेरा देखे इन्होंने कितना सेटअप अच्छा किया हुआ है। ये मेन रोड पे ही उन्होंने बनाया हुआ अपना सेटअप। ये तो वो हमारी बाइक खड़ी है। तो वहाँ पे यहाँ पे इन्होंने अपने जो छोटे जो कह लो कि जो चूज़े होते हैं, जो फार्मी चूज़े, देसी चूज़े, जो उनकी मशीन है वो कैसे निकालते हैं, तो वो यहाँ से हम देखते हैं। क्योंकि यहाँ पे उन्होंने एक मशीन रखी हुई है जो चूज़े वगैरह निकलवाने के लिए काम करते हैं इधर। तो अभी यहाँ पे सब लोग बैठे हुए हैं, चाचू लोग, ये तला भाई बैठे हुए हैं। वो सरदार साहब का इंतज़ार कर रहे हैं, जब वो यहाँ पे आएंगे तो फिर हम वो मशीन वगैरह देखें। उन्होंने चाबी वगैरह ली है, तो अभी चलते हैं, वो हमें दिखाते हैं वो जो मशीन है जिससे चूज़े वगैरह निकलवाते हैं। क्या इनका सेटअप है, क्या तरीका का है, सारा आप देखते हैं कि कैसे मशीन काम करती है। जो जी इनकी यह बारगेनी है इधर तो बनी हुई है, तो देख लें। तो अभी ये डोर वगैरह खोल रहे हैं, तो इस रूम में उन्होंने सारा सेटअप वगैरह किया हुआ। लो जी गाइस, ये मशीन है जिससे चूज़े वगैरह निकलवाते हैं। ये 2 डब्बे टाइप के, ये देख सकते हैं आप गाइस। इन्होंने टेम्परेचर वगैरह सेट किया हुआ है जिससे ब्लीडिंग वगैरह करवाते हैं। देख सकते हैं वो नीचे छोटे छोटे बच्चे निकले हुए हैं। इनको एक ख़ास टेम्परेचर में रखा जाता है कि क्या सेटअप है इनका, गर्मी चाहिए, सर्दी चाहिए, उस लिहाज से इनको टेम्परेचर वगैरह दिया जाता है। तो दरअसल इन्होंने ये ना थोड़ा सा वाशरूम में सेटअप किया हुआ है, क्योंकि अभी वो उनका ना काम शाम बाकी चल रहा है, तो इसलिए यहाँ पे इन्होंने एक दफ़ा यहाँ पे सेटअप किया हुआ अपने डेरे में। लो जी, ये अंडे वगैरह पड़े हुए हैं, वो ऊपर सारी डेट वगैरह सारा कुछ लिखा हुआ है, क्या इनका प्रोसीजर है, कितनी देर के लिए इनको यहाँ पे रखना है और कितनी देर इधर मशीन में डालना है। तो इस हिसाब से इनका टेम्परेचर वगैरह सेट किया हुआ है। ये देख 14 दिन इधर अंडे रहना है, 14 दिन के लिए यहाँ पे। अच्छा, 14 दिन के बाद फिर और शिफ्ट हो जाना है। 14 दिन के बाद इधर शिफ्ट हो जाएगा। ये देख सकते हैं गाइस, छोटे छोटे बच्चे नज़र आ रहे होंगे आपको। ये देखो, ये ऊपर इन्होंने ये टाइम सेट किया हुआ और जो टेम्परेचर वगैरह वो भी सारा इनको पता चलता रहता है कि अभी यहाँ पे इतना टेम्परेचर वगैरह रखना चाहिए, हवा लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए। वो देख लें, 2 बच्चे हैं इधर, बाकी इधर नीचे भी है, पानी होता है, नीचे पानी वगैरह रखा हो। सच बैठे हुए इनसे सारी इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं। ये मोर का अंडा है और इसकी हमें बच्चे वगैरह निकलवाने हैं, तो ये तो मशीन के अंदर रखे हुए थे। नहीं भाईजान, थोड़े रोशनी साफ नजर आ रही है ना? रोशनी नहीं, अच्छा ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਨਜ਼ਰ ਆਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆ ਵੇਖੋ, ਆ ਤਾਲਾ, ਇਹ ਤਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਨਜ਼ਰ ਆਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਚਲੋ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਾਂ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਆ ਨਾ ਕੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਿਕਲਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ
क्या चेक कर चलो टाइम चल टाइम पीरियड चेक कर लेने आप, बाकी जो रिजल्ट निकलेगा आप फिर देखना। अरे सर कुछ गाइस ये मोर के अंडे हैं, तो ये सरदार साहब हमें बता रहे थे, ये बता रहे थे कि ये मोर के अंडे हैं, ये कितने दिन बाद बच्चे वगैरह देंगे। इन सारा ऊपर लिखा हुआ है, ये कितने दिन हो गए हैं देख सकते हैं। ये 30 डेट 6 और 2024 को रखे थे। ऊपर ये नाम लिखा हुआ है किस पार्टी के हैं। देख सकते मुख्तलिफ़ किस्म के ये अंडे रखे हुए हैं, जिस चीज़ के ऊपर सारा तारीख वगैरह लिखी हुई है। तो अभी हम इसको बंद वगैरह कर देते हैं, लॉक कर देते हैं। जितना टेम्परेचर चाहिए होगा फिर वो लाइट जलेगी। लो जी ये तला साहब, ये हमने चाचू ने वगैरह ने यहाँ पे अंडे वगैरह दिए हुए थे, चाचू ने अंडे दिए हुए थे, यहाँ से चूचे वगैरह निकलवाने थे। तो अभी इनके चूचे वगैरह निकल चुके हैं, तो अभी ये हमने लेके जाने हैं। तो तला भाई ये डब्बा वगैरह लेके, तला भाई डब्बा लेके आओ, इधर ये बुक्स लेके आओ। लो जी गाइस, ये जितने भी तोते हैं और साथ ये बटेरे हैं, ये तकरीबन मैक्सिमम 5 डेज़ के हैं। तो बाकी ये इधर जो बड़े पड़े हुए हैं इनको 10 दिन के हो गए हैं। ये चूज़े हैं, बटेरे भी इसके अंदर हैं, ये आपको बटेरा नज़र आ रहा होगा। और ये बाकी चूज़े वगैरह हैं इसके अंदर भी, आप देख सकते हैं। ये देख लें, ये सारे बटेरे हैं ये वाले, और ये बाकी चूज़े हैं। ये 5 डेज़ के हैं। बाकी मशीन का जो सेटअप है वो आपको तो पहले दिखा दिया है। तो वहाँ से बच्चे वगैरह निकलवा के तो इनको यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं। 5 दिन के बाद फिर इधर इनको 10 दिन के बाद फिर इधर शिफ्ट कर देते हैं। शुरू से मरिया नानी दा अंदर से फुल वड्डा होते मरिया अंदर से निकले नहीं गया मेरे पास आवे ना ये अंदर से नहीं बने देखो ये सारे चूचे वगैरह चाचू के आ रहे हैं पीछे। ये तला भाई भी पीछे सामान पकड़ा हुआ है, ये हमारे चूहे वगैरह पड़े हुए हैं। तो अभी हम लेके चलते हैं इनको बैक। लो जी अभी हम घर पहुंच गए हैं। चूचे वगैरह सेफली हमने बंद वगैरह कर दिए हैं, उन्हें पानी वगैरह हर चीज़ जो उनकी फीड वगैरह वो दे दी है। तो अभी हम शाम को देखेंगे कि इनकी क्या सूरत हाल है। अभी इनकी नशोनुमा चलती रहेगी, तो देखते रहेंगे, साथ साथ मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। तो इसके साथ ही अपने व्लॉग का अख्ताम करते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी है गाइस, तो मैंने सोचा आज का व्लॉग यहाँ पे एंड करते हैं। तो बाकी इंशाल्लाह व्लॉगिंग आपके साथ चलती रहेगी।